एक दिन राहुल नाम का लड़का, जिसे सब स्मार्ट बॉय कहते थे, सोच रहा था कि अपना पुराना फ्रिज स्मार्ट बना दो। उसने मार्कर उठाया और फ्रिज पे लिख दिया, स्मार्ट फ्रिज AI इनेबल्ड। माँ ने देखा और बोली, बेटा ये क्या कर दिया? राहुल ने मुस्कुरा के कहा, माँ अब ये फ्रिज सोच के खुलेगा। अगले दिन राहुल फ्रिज खोलने गया, पर फ्रिज खुल ही नहीं रहा था। राहुल बोला, अर्रे चलना यार, बस एक कोल्ड ड्रिंक चाहिए। तभी फ्रिज के अंदर से आवाज आई, राहुल तू कल से 5 बार कोल्ड ड्रिंक पी चुका है, ये तेरी सेहत के लिए ठीक नहीं। राहुल एकदम शॉक हो गया और चिल्लाया, माँ फ्रिज मुझसे बात कर रहा है। माँ भाग के आई और देखा, अंदर छोटा भाई बैठा था। राहुल को समझ आया ये उसकी मस्ती थी। उसने हंसा और फ्रिज पे लिख दिया, वार्निंग, ह्यूमन इनसाइड।